A very good morning, my lovely kids. This is Dr. Vani, and on behalf of Vedanta Biotonic, India's truly most trusted and most loved bio channel, I welcome you all to Mission MBBS, the CBSE NEET 2021 class for biodiversity and conservation. This is a class where we're going to be doing MCQs along with explanation. So, kaise hai aap log sab? Good morning. How are you doing, everyone? Hi, CHO Lakshita, Ayush. Good morning, everyone. Kaise hai mere bacche? How are you doing, everyone? Are you all doing well? Yes, ek bar well likh do, ek bar haath bana do. How are you doing? Kaise hai aap log sab? So good to see you. Chale, start kare aaj ki class. So these are the special MCQs jinko hum karne wale hain along with explanation. Good morning, good morning, good morning. Before I move ahead, मैं आपको ये भी बता दूं कि बहुत deliberation के बाद मैंने सोचा है कि क्यों ना February के mid तक, February के end तक मैं आपका सारा 11th और 12th का एक बार final revision करवा दूं। मैं पूरा 11th आपको करवा चुकी हूँ, पूरा 12th करवा चुकी हूँ, एक बार नहीं, दो-दो, तीन-तीन बार, plant physio जैसे chapters में तीन-तीन, चार-चार बार आपको करवा चुकी हूँ। Right everyone, कितनी ज़्यादा बार हमने ये टॉपिक सारे के सारे टॉपिक्स हमने किए हुए हैं, but एक बार फिर से ताकि आप में से कुछ बच्चे बोर्ड वाले हैं, कुछ बच्चे मेरे ड्रीमर्स हैं, right? तो हर एक बच्चा, every single child should get benefited, ऐसा मैंने सोचा। तो आज है हमारा फ्राइडे, कल हम करेंगे ऑल इंडिया नीट टेस्ट सीरीज, सुबह इन द मॉर्निंग फुल सिलेबस टेस्ट, कल शाम को हम करेंगे प्रैक्टिस विद मी, राइट right? तो मैं आपको बताती हूँ हम मंडे से क्या करने वाले हैं। तो कल संडे को तो हम आस्क मी एनीथिंग करेंगे। आई होप आपने वो गूगल फॉर्म फिल कर दिया है, यू फिल्ड अप दैट फॉर्म एंड यू नो व्हाट एग्जैक्टली यू हैव डाउट्स, एंड आई आल्सो नो योर डाउट्स सो दैट आई कैन टेक स्पेसिफिक यू नो डाउट रेजोल्यूशन क्लास ऑन संडे। एंड संडे को ये वी आर गोइंग टू बी डूइंग दिस एट 5 PM। क्या आपने स्टडी विद मी का टाइम टेबल नोट डाउन कर लिया है? प्लीज, सो स्टडी विद मी का टाइम टेबल है एनिमल किंगडम एंड मॉर्फोलॉजी, डिफिकल्ट टॉपिक्स है एनिमल किंगडम एंड मॉर्फोलॉजी, बायो के टॉपिक्स वर्क एनर्जी पावर सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स एंड रोटेशनल मोशन है आपके, फिजिक्स के टॉपिक्स एंड पीरियोडिसिटी एंड केमिकल बॉन्डिंग है आपका, केमिस्ट्री के टॉपिक्स, राइट? बहुत टेंथ के बच्चे जानना चाहते हैं कि जो टेंथ में वो क्या करें, सो मैं एक स्पेशल लेक्चर ले लेती हूँ, आई विल टेल यू कि आप क्या कर सकते हैं। दिस इज हैपनिंग टुमारो at 5 PM and the All India NEET test series is happening tomorrow in the morning at 9 AM. This is just one lecture for guidance कि क्या करना चाहिए बच्चों को अभी, क्या starting में what can they do अगर उनके exams delay है, 10th का syllabus हो गया है, what can they do? 3 hours study with me PCB, एक एक slide पे एक एक question ताकि ये clearly दिखाई दे। I will be answering everyone's doubts and questions, Anuja, everyone's. इसीलिए मैंने Google form किया है क्योंकि मैंने buckets बना ली हैं। मेरे पास revision के 40 doubt आए हैं, self study के 50 doubt आए हैं। So I've been able to make buckets for everything and I will be answering everybody's question and that's the reason I had initially given you a Google form to fill. Yes, so. And guys, if you talk to any person who has cleared the examination, let's start super quick, right? Agar aap kisi se bhi baat kariye, I've made a very nice poster here that there are two students who are talking. One is a student at MAMSI, the other is a student at AIIMS. And they say that all NEET questions come from lines of NCERT. So how will you feel if we ek final revision kare, aur isse boards bhi revise hoga, isse NEET bhi revise hoga, that we put the NCERT here and we line by line keep marking the questions, right? This is something which we are going to be doing from Monday. Line by line, we are going to be marking the questions. Guys, make sure that you don't miss the notification. So, aap bell icon ko press kar dijiye, aap like kar dijiye, subscribe to the channel, attendance mark kar dijiye. Absolutely next level ho jayega. Mujhe bhi pata hai. I'm also looking forward to the same thing kyunki mujhe bhi pata hai कि बिल्कुल मतलब नेक्स्ट लेवल हो जाएगा अगर हमने ऐसा कुछ कर दिया, राइट? इफ वी आर एबल टू डू समथिंग लाइक दिस, इट्स गोइंग टू बी नेक्स्ट लेवल की यार हमें लाइंस ऑफ एनसीईआरटी से अगर हमने क्वेश्चंस बना लिए, इट्स गोइंग टू बी सुपर नेक्स्ट लेवल। गाइस, डू बिकम अ पार्ट ऑफ अवर टेलीग्राम चैनल। टेलीग्राम चैनल है बायोटॉनिक फॉर नीट, ओपी हो जाएगा बिल्कुल बायोटॉनिक फॉर। And guys, ये हमारे टॉपर्स हैं, these are people who made us super duper proud. And you also can do this. But before I move ahead, मुझे पता है आपके बोर्ड एग्जाम्स की, जैसे जैसे स्टेट बोर्ड एग्जाम्स, कल महाराष्ट्र की डेट्स अनाउंस हुई है, राइट? सो यू गाइज आर फीलिंग द हीट की यार, मतलब अब तो
मेहनत करनी है, जी जान से लगना है, अब तो मतलब बिल्कुल भी टाइम नहीं है. सो इफ यू फील, अगर आपको लगता है दैट विद सम एक्स्ट्रा हेल्प यू कैन वॉक द एक्स्ट्रा माइल, यू कैन डू समथिंग विच विल हेल्प यू अचीव योर टारगेट्स ऑफ डूइंग वेल इन नीट. वी आर कमिंग टू मेंटी एंड इट्स अ मेंटी विद एक्सप्लेनेशन. आपके टारगेट्स अचीव होंगे. सो व्हाट यू हैव टू डू इज देयर इज अ क्रैश कोर्स ऑफ नीट प्लस सीबीएसई दैट वी हैव लॉन्च्ड. एंड स्टेट बोर्ड एंड सीबीएसई में ज्यादा डिफरेंस नहीं है सिलेबस का. We've produced toppers, we've got rankers. So in the next 2 minutes, let me tell you, हम course 18th Jan को start कर रहे थे. Right, we started it इस Monday को, because ये course full हो गया है. Coming Monday को, we are restarting the course. Right, English is the language of instruction. हिंदी English के मैंने separate batches बना दिए हैं. 120 NEET के sessions and 107 sessions दे दिए गए हैं आपको CBSE के. 10 weeks तक मैं NEET का session चलाऊंगी. 10 weeks. 2.5 months, nearly 3 months, because testing तो आपकी जुलाई तक चलेगी. 9 weeks तक मैं सीबीएसई का सेशन चलाऊंगी. डाउट सॉल्विंग आपको अनलिमिटेड सपोर्ट मिलेगा सुबह 8 बजे से रात के 11 बजे तक. राइट, एंड सारे रिकॉर्डेड सेशंस मिलेंगे. कोड आप लगा लीजिएगा VDNEET21. मैं एक बार आपको ब्रेकअप बताती हूँ. लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिलेगा. वहां पे बाय नाउ पे क्लिक कीजिए. से आई हैव अ कूपन कोड, पुट द कूपन कोड एंड कम ऑन टू द सेशंस. 227 सेशंस मिलेंगे आपको, 120 फॉर नीट एंड 107 फॉर सीबीएसई. 227 सेशंस ऑफ 1.5 to 2 hours ईच, 340 hours. डिस्काउंटेड प्राइस इज 9600, विच इज जस्ट 1300 रुपीज पर मंथ. गाइज, डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी प्लीज. राइट एवरीवन, 7 months के लिए आपको जुलाई तक अनलिमिटेड टेस्ट सपोर्ट, आपको अनलिमिटेड डाउट सपोर्ट, रिकॉर्डेड सेशन. सो इफ यू फील कि मुझे थोड़ा सा सीबीएसई में और नीट में हेल्प चाहिए, थिंक अबाउट इट. लेट्स कम ऑन टू आवर मेंटी क्विज. चलिए बच्चों, ये लीजिए. राइट, फुल स्क्रीन कर लेते हैं. एंड मेंटी जी का कोड है आपका 1173891. आ जाइए 1173891. आ जाइए प्लीज menti.com पे. राइट, और ये पीसीबी का क्रैश कोर्स है. चलो आपको 327 सेशंस मिलेंगे. पीसीबी का क्रैश कोर्स है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो. राइट, चलिए 1173891. इनएविटेबल कर्श आपका रोज नाम लेते हैं. ज्वाइन एवरीबडी, सिंथिया, लिटी, अनन्या, अनुजा. प्लांट फिजियो का एनसीईआरटी मार्किंग वी हैव डन इट बेटा. अनुजा बहुत बहुत बार कराया हुआ है. आप प्लांट फिजियोलॉजी एनसीईआरटी मार्किंग एक बार देखिए, वी हैव डन इट. आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा. जस्ट गूगल प्लांट फिजियोलॉजी एनसीईआरटी मार्किंग वाली मैम, आपको आराम से मिल जाएगा. चलिए पूरे आपको टॉपिक्स का मिल जाएंगे. स्टार्टिंग इन 5 1173891. I hope everybody is joined. Start करें. menti.com 1173891 on menti.com. The quiz is starting and we need to go to menti.com. Just put the code and start the class. चलिए starting question number 1 on your screens right now. Heavy rainfall during summer produces what? Desert, grassland, forest, wetland. That means temperature is high and rainfall is high. This is something that we did yesterday. Temperature and precipitation, both of them are high. If both temperature and precipitation is high, what's going to happen?
if both temperature and precipitation are high. You have to think of it like that. Right, heavy rainfall during summer, beta, dekho, unhone specify kar diya hai. Wetlands are heavy rainfall throughout the year. That is why you get wetlands, not only during summer. Heavy rainfall during monsoon, heavy rainfall in winters, heavy rainfall in summers. That makes wetlands. Right? Wetlands are always moist. Wetlands are always having heavy rainfall. It is grasslands. Right, everyone? And during summer, forests have heavy precipitation throughout the year. Rainforests throughout the year. Wetlands have swamps, have heavy rainfall throughout the year. Right? Damp, muddy, they have it throughout the year. It is grasslands. Very good. Heavy rainfall will never happen in desert. Learn from your mistakes. Make an error copy. Learn from your mistakes. During summer, the land becomes dry and rainfall induces formation of grasses. Hence, heavy rainfall during summer produces grasslands, the prairies, the pampas, the grasslands. Right, everyone? Perfecto? Agla sawal, question number 2 on your screens, please. Speed up. The trees occurring in 2 seasons is a characteristic feature of. Very tricky questions, all previous year questions. The trees occurring in 2 seasons is a characteristic feature of temperate tropical grassland coniferous. Aur aapko pata hai, ye ek question exam mein aayega. It needs to come, it has to come. So don't waste your time, focus on the class. Aa jaiye, kariye solve. This one type of question will come. 5 more seconds. Well done. Well done. Temperate deciduous forest. Deciduous kyun hai? Kyunki patjhad ho gayi hai. The leaves have fallen down. That's called as deciduous. So, they spring season mein, they get leaves, new ones. And October mein, the fall season, they shed. So, they have variations according to seasons. Agar main evergreen forest ki baat karti hu, coniferous forest, they never have leaf fall. Right, Anushka Gehlot? Right, Mahanto? Coniferous trees, likhiye coniferous forest mein kabhi bhi patjhad nahi hoga. Tropical savanna, grasslands. Trees nahi hote hai savanna mein. Right? Chaliye, agla sawal. So in the deciduous forest, the leaves generally fall off during autumn. That's fall, that's October. These trees are seen in temperate lands. They get leaves during February, March. And the leaves are shed off during the months of October and November. Mark your attendance right now. Right? Mark your attendance right now. And aage bada jaye, lijiye. Question number 3. The map given below indicates the former and the present distribution of an animal. Which animal could it be? Oh, there is no map. The photograph is not there. Former and the present distribution of an animal. Right? तो हो सकता है इसको दिखाया गया हो all over the country, फिर इसको गीर गुजरात में ज्यादा दिखाया हो तो लायन है, राजस्थान में ज्यादा दिखाया हो तो ब्लैक बक है, और all over northern India दिखाया गया हो तो नील गाय है, रन ऑफ कच्छ में दिखाया गया हो, गुजरात के रन ऑफ कच्छ में दिखाया गया हो तो वाइल्ड एस है, पर हमें ही नहीं पता, मेरे को लगा गुजरात के रन ऑफ कच्छ. In the entire world, there is only one place where wild ass is formed in the entire world. Right? Map nahi hai. Wo kahin menti kha gayi hogi. Yes, in the entire world, there is only one place jahan paya jata hai wild ass. What is it? What is that one place? Run off Kutch. Done, everyone. The animal which had a wide distribution has now considerably decreased. This is due to complete depletion of forest areas due to man's intrusion. Now become a protected area. This animal is now considered endangered. It's a wild ass which is found in the run of Kutch in Gujarat. Correct? Perfect. Question number 4. On your screen, speed badhaiye. Mere achhe bachcho. If the high altitude birds become rare or extinct, the plants which may disappear along with them are pine, oak, orchids, rhododendrons. Rhododendron is a red colored flower which is found in Himalayas.
वेरी गुड क्वेश्चन गाइज, वेरी वेरी गुड क्वेश्चन. को एवोल्यूशन कहां होगा या को एवोल्यूशन किसमें हुआ है, और अगर को एवोल्यूशन हुआ है तो को एक्सटिंक्शन भी हो रहा है. को एवोल्यूशन के साथ को एक्सटिंक्शन भी हुआ हुआ है. कौन है जिसमें को एवोल्यूशन और को एक्सटिंक्शन हुआ है? ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल बेटा बेटा बेटा, पाइन इज विंड पॉलिनेटेड. मैंने आपको हिंट भी दिया, पाइन विंड पॉलिनेटेड. एविकॉन कह रहे हैं ओ माय गॉड. रोडोडेंड्रॉन मैंने आपको बोला रेड कलर के फ्लावर होते हैं, इंसेक्ट पॉलिनेटेड. ऑर्किड्स हाई एल्टीट्यूड में नहीं होते, ऑर्किड्स ट्रॉपिकल है. समझिए, अगर ऐसे ट्रिकी क्वेश्चंस पूछ लिए एग्जाम में क्या करेंगे आप? व्हाट आर यू गोइंग टू डू? ऑर्किड्स ट्रॉपिकल एरियाज में होते हैं, रोडोडेंड्रॉन्स फ्लावर होते हैं, इंसेक्ट पॉलिनेटेड होते हैं, पाइन तो विंड पॉलिनेशन होता है, पाइनस एयर पॉल्यूशन भी कहा जाता है. यस, दैट मीन्स ये चैप्टर थोड़ा सा वीक है. इट इज ओक, ओक. यस, अब नाम लिख लीजिए. The oak plant may disperse since they are seen at high altitudes and their dispersal is dependent on birds. Oak ko bird pollinate karte hain. Right? Attendance mark kariye, apna naam likhiye. Chaliye agle sawal pe. Each one of you, your like is your attendance. You have to make sure that you are attending the class regularly. And we move on to the next question on your screens, please. Question number 5. Speed up. Question number 5 of 25. Chaliye. इंडेंजर्ड स्पीशीज कौन सी है? ये तो इजी क्वेश्चन है, कर लेंगे आप लोग. गार्डन लिजर्ड, मेक्सिकन पॉपी, रीसस मॉन्की, सैल्ट्रो, इंडियन पीकॉक, कैरेट्रास, हॉर्नबिल एंड एकोनाइट. इजी क्वेश्चन, प्योर डेजा वू. यही फायदा होगा आफ्टर यू सॉल्व थाउजेंड्स ऑफ क्वेश्चंस. दिस इज अ फायदा, यू विल आंसर द क्वेश्चंस लाइक दिस, प्योर डेजा वू. प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ डेजा वू. Hornbill, the Indian hornbill and aconite. Yes, yes, yes. Garden lizard nahi, rhesus monkey nahi, Indian peacock nahi. Well done. Yes? The endangered species are seen, are species with low population in numbers that are considerable danger of becoming extinct. Hornbill and Indian aconite are endangered species. Theek hai ji? Right? Chale question number 6 pe. चलिए, फायदा हुआ ना जो पहले पढ़ा हुआ है क्वेश्चन. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट मैचिंग ऑफ अ प्लांट इट्स हैबिटेट इन फॉरेस्ट टाइप वेयर इट नॉर्मली अकर्स? प्रोसोपिस ट्री स्क्रब है, सैक्रम ऑफिशियनेरम ग्रास है फॉरेस्ट की, सैक्रम. शोरिया रोबस्टा हर्ब ऑफ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, अकेशिया. कॉनिफरस, आहा, कॉनिफरस है अकेशिया. बबूल, अकेशिया. केशिया कैटेचू. नम्रता, इजी क्वेश्चन है. कम ऑन अभिजीत श्रीवास्तव. बेटा, प्रोसोपिस क्रम है, सैक्रम शुगर केन, सैक्रम बर्बेरिस, सैक्रम ऑफिसिनेरम. फॉरेस्ट में क्या होता है, खेती की जाती है इसकी. राइट, शोरिया रोबस्टा ट्री होता है, रोबस्ट, बहुत बड़ा, शोरिया रोबस्टा. अकेशिया आपका बबूल का पेड़ है. Right? It is not a coniferous tree. Pinus deodar. Ye coniferous trees hain. Correct? Is a shrub or small tree native to Mexico, South America and the Caribbean. Yes, patte iske gayab hain. So, ko chare mein use karte hain. Food, environmental management ke kaam aata hai. Chali, question number 7. Biology Today karke magazines aati hain. MTGR ki. MTG. No. Outside. Well done. National parks, biosphere reserves, wildlife sanctuaries are in their natural habitat.
इट इज इन देयर नेचुरल हैबिटेट. अगला सवाल, एक्सीटू इज अ मेथड ऑफ सिलेक्टिंग plants or animals in places outside their natural homes. In situ is inside their natural homes. Outside. Example, cryopreservation, tissue culture. They are the sources of genetic material for breeders and genetic engineering. Done? Muskan, sorry, mujhe gana nahi aata, beta. Muskan, keri gana sunao, ma'am. I'm sorry, not really good with singing. Chaliye, agle sawal pe. Very soon, Gadgil. Chaliye. Question number 8. Genetic diversity in agricultural crop. यार genetic diversity, species diversity कितनी बार करवाया है? NCERT की lines हैं ये. कितनी बार कराया genetic diversity, species diversity? Pure NCERT lines. Purest form of NCERT lines. Genetic diversity, species diversity. अब इसको नहीं आंसर किया तो फिर तो धुलाई हो जाएगी. अगर जेनेटिक डाइवर्सिटी में तो मैम ने बोला आना चाहिए. गुड, वेल डन. यस, यही करो अभी. यस, शिल्पा सोनार बेटा जी, ऐसे कैसे गलती करते हैं आप लोग? डेजा वो क्वेश्चन है. Yes, Menti PDF बन रहे, Menti PDF भी बन रहे, don't you worry about it. बेटा देखिए, all, what is genetic species? All this is genetic diversity. दो तरह की diversity होती है, एक genetic diversity, एक species diversity. अगर मेरी सारी जीन्स खत्म हो गई हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाएगा जेनेटिक डायवर्सिटी. इज द टोटल नंबर ऑफ जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक्स, राइट? नंबर ऑफ स्पीशीज टू डिफरेंसेस विद इन स्पीशीज, ये सब कुछ जेनेटिक डायवर्सिटी में आएगा. इट कैन नॉट बी बायोपेस्टिसाइड्स, इट कैन नॉट बी दिस, इट कैन नॉट बी दिस. एंड मेंटी को तो पढ़ने थप्पड़. इट नीड्स टू बी इंट्रोडक्शन ऑफ हाइल्डिंग वेराइटीज. इसीलिए वी आर नॉट इंट्रोड्यूसिंग गोल्डन राइस, क्योंकि अगर गोल्डन राइस हमने इंट्रोड्यूस कर दिया मार्केट में तो वो सारे राइस को डिस्ट्रॉय कर देगा और वो अल्फा वेराइटी बन जाएगी. जो वाइल्ड टाइप है वो कम हो जाएगा. सो वेल डन बायोटोनियंस, इसका आंसर जो है वो यही है. गोल्डन राइस को इसीलिए इंट्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं क्योंकि अगर गोल्डन राइस को इंट्रोड्यूस कर दिया तो बाकी सारी वेराइटीज ऑफ राइस खत्म कर देगा. वो वाइल्ड टाइप को, वाइल्ड टाइप अलील को भी सप्रेस कर देगा. वो बहुत स्ट्रॉन्ग है. सो ऑल द जीन्स इफ दे आर डिस्ट्रॉयड, दैट इज रेफर टू एज द जेनेटिक डायवर्सिटी. द आंसर इज इंट्रोडक्शन ऑफ हाई यील्डिंग वेराइटीज, राइट? इट इज ड्यू टू फंगल इंसेक्ट्स अटैक इंटेंसिव. देखो ऑब्वियसली जेनेटिक डायवर्सिटी बायोपेस्टिसाइड से भी कम होती, पर इट इज बायोपेस्टिसाइड से इतना नहीं होगा जितना उसको, अगर मैंने कोई हाई यील्डिंग वेराइटी डाल दी उससे इवन ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा. डन, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, यार ये तो सारे अभी आपके एनसीईआरटी वाले आने लग गए. चलो, ये सारे आपके एनसीईआरटी वाले आने लग गए. अनन्या इज हैप्पी आफ्टर द रेसिपी यस्टरडे. मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल प्योर एनसीईआरटी. शुरू में मैंने थोड़े से एक्स्ट्रा डाले हैं, अब सारे आपके वो आ गए. मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, अर्थ समिट, और ये आपको पता होना चाहिए. इनमें तो क्वेश्चंस आने हैं, मतलब आने ही आने हैं. वेरी गुड. सब्सटेंसेस दैट डिप्लीट द ओजोन लेयर, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को बैन लगाने पर आया था, राइट? यस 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 शमसिया, यस द न्यू वंस हैव स्टिल टू कम. बेटा जिनकी टी शर्ट्स रुकी हुई है, डोंट यू वरी, पुराने टी शर्ट्स खत्म हो गई. सॉरी, मुझे पता ही नहीं था कि इतने क्विजेस चलेंगे और इतने टी शर्ट्स देनी पड़ेगी. तो एक दो दिन में मैंने नई टी शर्ट्स को ऑर्डर कर दिया है, वो आने वाली है. एंड जैसे ही टी शर्ट्स आएंगी मैं आपको दिखाऊंगी एंड आई विल सेंड देम टू यू, ठीक है? पक्का. मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हैपेंड इन 1987, वाज अ लैंडमार्क इंटरनेशनल एग्रीमेंट टू प्रोटेक्ट द स्ट्रैटोस्फेरिक ओजोन. अगर ये क्वेश्चन में आ गया ओजोन कहां होता है तो क्या लिखोगे? ओजोन कहां होता है? स्ट्रैटोस्फेयर. टू लिमिट द प्रोडक्शन एंड यूज ऑफ ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस. ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस कौन से होते हैं, ये क्वेश्चन में आ गया. अरे क्या हो रहा है भाई, तुम्हें तकलीफ क्या है? इट इज क्लोरोफ्लोरोकार्बन. चलो,
नो वरीज अनन्या. चलिए बच्चों, वाओ सिंथिया प्राउड ऑफ यू यार. सुबह सुबह उठना शुरू कर दो 5:30 बजे. बायोस्फीयर रिजर्व्स डिफर फ्रॉम नेशनल पार्क्स एंड वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरीज बिकॉज इन द फॉर्मर ह्यूमन बीइंग्स आर नॉट अलाउड टू एंटर. पीपल आर इंटीग्रल पार्ट ऑफ द सिस्टम. प्लांट्स आर पेड ग्रेटर अटेंशन टू एनिमल्स. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन बायोस्फीयर रिजर्व्स एंड नेशनल पार्क्स? वी नो दिस क्वेश्चन. इट इज लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर ब्रॉट फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. वाह वाह वाह. Yes, very good. That means you understood people are an integral part of the system in biosphere reserves. क्योंकि वो इतने बड़े geographical areas होते हैं that you cannot remove people from them. They are such big geographical areas, you cannot remove people from them. You can get t-shirts if you keep topping the mentimeter. Right? Right? चल. Biosphere reserves, बेटा मैं आपको अभी लीडरबोर्ड दिखाने वाली हूँ, आने वाला है. Biosphere reserves are special category of protected areas of land and coastal environment where people are an integral component of the system. क्योंकि वो इतने बड़े geographical areas हैं. ये देखा? जन्मी मेघना सिकंदर युविका भाविनी साहिल आदित्य is back with a bang. कल के टॉपर थे आदित्य चित्रा ब्रोटिन सेजल एंड अमर. ये अमर नहीं है, ये तो अमर है. लवली बाकी बच्चे कहाँ है? दिवांजन आपका नाम कब देखूंगी मैं लीडर बोर्ड पे? मुस्कान आपका नाम कब देखेंगे? यस एवरीवन. चलिए ओके, चले एवरीवन आगे अगले सवाल पे. ये रहा, लेट्स सी अब हम अगले सवाल पे. 20th क्वेश्चन पे मैं एक और लीडर बोर्ड दिखाने वाली हूं. चलिए रोहन पृथ्वीराज हिमांशी हर्षिता नेहा क्वेश्चन नंबर 11. कर्श कम ऑन फास्ट क्विक. परिणीता विच पार्ट ऑफ द वर्ल्ड हैज अ हाई डेंसिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स? डेसिडुअस ग्रासलैंड्स ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट सावाना. थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हो सवाल पे थोड़ा सा, पर अदरवाइज ये इजी क्वेश्चन है. काफी इजी क्वेश्चन है, काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है. आज रात को आपको पता है हम एम्स का प्रीवियस ईयर पेपर कर रहे हैं. एम्स का एम्स प्रीवियस ईयर पेपर चलने वाला है आज शाम को. ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में ही होती है. राइट. एनिमल किंगडम के एग्जांपल कितने बच्चों को याद नहीं होते? एनिमल किंगडम के एग्जाम्पल कितने बच्चों को याद नहीं हो रहे? मंडे 5 PM एनिमल किंगडम 1 page नोट्स. बेटा मैं मंडे से दो काम करने वाली हूँ, आपको बता देती हूँ. सबसे पहले मैं आपकी NCERT यार आप ना एक ब्रांड न्यू पेन ले लो जिस कलर का कोई भी आपके पास पेन नहीं है. मैं आपके अभी तक हमने सारे लोगों ने मतलब याद करो हमने 2 साल पहले NCERT मार्किंग शुरू की थी इस चैनल पे. वी वर द फर्स्ट वन टू स्टार्ट NCERT मार्किंग एवर. एंड अब मैं क्या कर रही हूँ, आई एम डूइंग समथिंग जो आज से पहले कभी भी नहीं हुआ है, किसी भी चैनल पे नहीं हुआ, किसी ने नहीं किया. एंड इट्स अ वेरी एम्बिशियस प्रोजेक्ट. मैं आपके NCERT की लाइंस के क्वेश्चंस बना रही हूँ. एवरी लाइन का क्वेश्चन फॉर्म बना रही हूँ. ये एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पे आएगा, ये एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पे आएगा, ये एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पे आएगा, ये एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पे आएगा. और वो हम स्टार्ट कर रहे हैं मंडे से, विच इज ऑन 9 AM. ठीक है, एवरी लाइन. और आपको पता है मंडे से मैं एक चीज कर रही हूँ, मंडे से मैं आपका 11th का रिविजन भी रीस्टार्ट कर रही हूँ, फुल 11th का रिविजन. क्योंकि हम बहुत बार 11th के टॉपिक्स कर चुके हैं तो अभी हमें उसको रिवाइज करना है. और 11th के रिविजन में मैं क्या कर रही हूँ आप लोगों के लिए, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, मैं आपको 1 page के नोट्स बनवा दूंगी. 1 page के नोट्स, राइट? मतलब आप एनिमल किंगडम के आप 1 page में पूरी एनिमल किंगडम लिखवा दूंगी. ये लिखो, ये लिखो, ये लिखो, ये लिखो, ये लिखो, ये लिखो, ये लिखो. सो पूरा मैं आपको 1 page में लिखवा दूंगी. और उससे जब मैं आपको 1 page में पूरा नोट्स लिखवा दूंगी, पूरे का पूरा, आई विल मेक इट, मेक श्योर कि आप 1 page पे लिख दो उसको बस. ठीक है, 1 page आई विल राइट डाउन. आप इतने छोटे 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 आप मेरे साथ कॉपी करते रहो, कॉपी करते रहो, कॉपी करते रहो. तो आपका पूरा उतना एक एक पेज तो याद करना पड़ेगा. बोलोगे भाई 1 page भी कैसे याद करें तो गड़बड़ हो जाएगी.
तो 11th का काम कितने बजे चलेगा? 5 PM. और 12th का काम कितने बजे चलेगा? एनसीईआरटी वाला 9 AM. और रात को 9 PM क्या करेंगे हम? What are we going to do रात को 9 PM? MCQs. Done. MCQs टेस्टिंग करेंगे. Perfect. 9 AM एनसीईआरटी करेंगे, 5 PM 11th करेंगे और 9 PM MCQs करेंगे. Done. ठीक है, चलिए. So, ये देख लेते हैं. ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में सबसे ज्यादा डेंसिटी अमेरिका, साउथ अमेरिका. साउथ अमेरिका में कौन सी कंट्रीज है? ब्राजील, अर्जेंटीना, राइट, कॉन्गो रिवर बेसिन ऑफ अफ्रीका, साउथ ईस्ट एशिया. साउथ ईस्ट एशिया में हो गया आपका म्यांमार, राइट, मलेशिया, इंडोनेशिया, म्यांमार, कंबोडिया, ये सारी कंट्रीज हो गई. प्रोडक्टिविटी इज वेरी वेरी हाई. डायवर्सिटी ऑफ लाइफ इज सो हाई. देयर आर हेक्टेयर ऑफ द फॉरेस्ट, वी हैव 200 स्पीशीज ऑफ ट्रीज. फॉर एग्जाम्पल असम, मेघालय, मणिपुर. यस, चलिए. 12th राज्य का मेरा बच्चा बेटा, डाइवर्सिटी. कौन सी डाइवर्सिटी है बेटा? बाय द वे आप लोग अपना यू नो जस्ट यूज बायोटॉनिक का लोगो फॉर योर डीपी. इतना अच्छा लगता है पता है आप लोगों को देख के जब आपके पास बायोटॉनिक का लोगो होता है. अमार अमार, मैं प्लांट मॉर्फो भी ले लूंगी वन नोट्स बनवा के. डोंट यू वरी अमार, मैंने 2 या 3 बार प्लांट मॉर्फो कराया, एक बार दोबारा करवा दूंगी. एनिमल किंगडम करवा रही, उसमें प्लांट मॉर्फो भी करवा दूंगी, टेंशन नॉट. बीटा डाइवर्सिटी कौन सी डाइवर्सिटी है पहले बताओ. एंड गाइस, हैव यू ऑल बिकम अ पार्ट ऑफ वी बायोटॉनिक? सारे मेरे बच्चों ने सब्सक्राइब कर लिया कि नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब बताओ. बिटवीन कम्युनिटीज, दो अलग अलग कम्युनिटीज के बीच में जो डाइवर्सिटी होगी उसको बीटा डाइवर्सिटी कहते हैं. मेरे बच्चों ने सब्सक्राइब किया या नहीं किया? अभी तक सब्सक्राइब ही नहीं किया है चैनल को. आ रहे जा रहे एवरीबडी. अल्फा, बीटा, वाई डाइवर्सिटी, थ्री टाइप्स ऑफ डाइवर्सिटी. डाइवर्सिटी ऑपरेटिंग बिटवीन कम्युनिटीज, दो कम्युनिटीज के बीच की जो डाइवर्सिटी है वो बीटा डाइवर्सिटी है. पर बच्चों, क्या मैं बदले में आपसे कुछ पूछ सकती हूँ? कैन यू रियली हेल्प अस स्प्रेड द वर्ड? विल यू टेल ऑल योर स्कूलमेट्स, your WhatsApp groups, in your Instagram, अगर आपके पास Instagram है, on your Facebook, would you give We Biotonic a big shootout and will you make sure that you're liking, sharing, subscribing? पक्का, promise. चलिए फिर अगले सवाल पे. Question number 13 था गया. चलो स्पीड बढ़ा लो थोड़ी सी. मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी इन आर कंट्री कहां पर है? केरला, पंजाब, ईस्टर्न हिमालय, वेस्टर्न घाट्स. बड़ा इजी क्वेश्चन है. ईस्टर्न घाट्स, वेस्ट बंगाल, सुंदरबंस, रन ऑफ कच्छ. बताइए. यस सी एवरीवन, ईस्टर्न हिमालयस एंड वेस्टर्न घाट्स. ईस्टर्न हिमालय आर सिक्किम वाला एरिया, वेस्टर्न घाट्स आर द एरिया ऑफ कर्नाटका, गोवा, विच इज टूवर्ड्स द वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया. राइट, सी है, मिसक्लिक नहीं करना है. द ईस्टर्न हिमालय रीजन इंक्लूड्स भूटान, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया, सदर्न सेंट्रल एंड ईस्टर्न नेपाल. आपको पता है, कल मैं एक न्यूज पढ़ रही थी, तो देयर इज एन एनिमल, आपको पता है. अच्छा आप बताओ, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो सिक्किम में, कौन सा इंडेंजर्ड एनिमल पाया जाता है? कोई तो बच्चा बताएगा यार. क्रैश कोर्स का बताती हूँ ना राहुल, एक सेकंड दे दो, इसके बाद मैं आपको क्रैश कोर्स का बताती हूँ. ठीक है, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो सिक्किम. वाओ सहना राइटर, आई एम योर बिग फैन सहना, वेल डन. वहां मिलता है बेटा आपका लायन हॉर्नबिल नहीं मिलता, रेड पैंडा मिलता है. और इंडियन और चाइनीज, हिमालयन और चाइनीज रेड पैंडा दोनों के दोनों इंडिया में इनडेंजर्ड स्पीशीज है रेड पैंडा की. वेल डन, राइट. तो इट इज ये जो आपके ईस्टर्न हिमालय और वेस्टर्न घाट्स है, इट इज होम टू 163 ग्लोबली थ्रेटन्ड स्पीशीज. एशियन एलिफेंट, ग्रेट वन हॉर्न राइनोसेरस, वाइट वाटर बफेलो, टाइगर, सेवरल ह्यूज बर्ड्स, वल्चर, स्टॉर्क्स, हॉर्नबिल्स. वेस्टर्न घाट्स एक बायोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, इन पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं. रेड पैंडा एंड वेस्टर्न ट्रोगन, यस एलिंगोन. चलिए अगले सवाल पे. बट बिफोर वी गो, राहुल ने एक सवाल पूछा है, एक सेकंड लूंगी. आई विल टेल यू समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, जिन बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है एक मिनट का टाइम दीजिए. वी नीड टू रियली टॉक अबाउट इट, स्पेशली उन बच्चों ने जिन्होंने पूछा है. बेटा जब आप हमारे चैनल पे जाते हो, आई वोंट टेक मोर देन 1 मिनट. मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ. राहुल मिश्रा आप ध्यान दे दीजिए,
जिन बच्चे ने पूछा, कस्तूरी पूछ रही थी, सो कस्तूरी एंड राहुल आप ध्यान दे दीजिए, ये लेक्चर है जी। यहाँ आप जब क्लिक करते हैं तो अगर आप नीचे जाएंगे, यू विल गो डाउन, यहाँ पर मैंने लिंक दिया है कि नीट प्लस सीबीएसई का क्रैश कोर्स, राइट। नीट और सीबीएसई का जो क्रैश कोर्स है उसमें नीट भी पढ़ाया जाएगा 120 सेशंस में और सीबीएसई भी पढ़ाया जाएगा। तो अच्छा, ये तो प्रो वाला ओपन हो गया, तो यहाँ रहा नीट और सीबीएसई, ये रहा, देखो सी। एंड यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करके आपको एक कोड डालना है, वो कोड है VDNEET21। क्या कोड है जी? VDNEET21। जैसा मैंने बोला ये लिंक खुलेगा, तो यहाँ पर बाय नाउ पे कोड के बिना मत लीजिएगा, कोड है आपका VDNEET21। एंड इसके इंफॉर्मेशन देती हूँ, इसमें टोटल 227 सेशंस है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के, 120 सेशंस पीसीबी ऑफ नीट, 107 सेशंस पीसीबी ऑफ सीबीएसई बोर्ड्स, राइट एवरीवन। तो आपके 227 सेशंस, 1.5 आवर मिनिमम का सेशन है, 340 आवर्स हो गए। डिस्काउंटेड प्राइस जस्ट 1300 रुपीज पर मंथ में, यू कैन बी स्टार्टिंग फॉर बोथ नीट एज वेल एज सीबीएसई। इट्स अ 7 month कोर्स, आप टेस्ट दे सकते हैं टुवर्ड्स द एंड, जब तक आपका मेन एग्जाम नहीं होता, अनलिमिटेड डाउट्स कर सकते हैं और रिकॉर्डिंग अवेलेबल, ठीक है। चलिए, तो आई होप आपको इंफॉर्मेशन मिल गई, एंड इसी के साथ हम चलते हैं अपने अगले सवाल पर। ओ, हमने सवाल कर लिया था, क्वेश्चन नंबर 14। फैजल शाह, यू डूइंग वेरी वेल, खुशी सैनी, समीर, अनुष्का, रेड पैंडास आर वेरी क्यूट, वियोला। चलिए, अ ट्री स्पीशी, ये तो आपने आंसर देख तो नहीं लिया, चालू बच्चों, यस नव, कौशिका, आदित्य, रे, प्रिया, तमन्ना जोशी, चित्रा, एंड वन बिग शूट आउट फॉर ऑल माय रेगुलर पुराने बच्चे, ऑसम। चलिए, एंड गाइस, हैव यू ऑल बिकम अ पार्ट ऑफ वी बायोटॉनिक, सारे मेरे बच्चे ने सब्सक्राइब, डोडो मॉरिशियस में एक्सटिंक्ट हुआ था, डोडो, देखो मॉरिशियस में डोडो एक्सटिंक्ट हुआ सारी दुनिया को पता है, पर घुमाकर क्वेश्चन कैसे पूछ लिया, मॉरिशियस और डोडो नहीं बोला, रिसेंटली एक्सटिंक्ट नहीं बोला, ये बोल दिया कि यार कोएवोल्यूशन में क्या है। सो डोडो बिकेम एक्सटिंक्ट इन द 14th सेंचुरी फॉर मॉरिशियस बिकॉज ऑफ लार्ज स्केल हंटिंग, डोडो वॉज हेल्पफुल इन पॉलिनेटिंग एंड प्रोपोगेटिंग सीड ऑफ दिस ट्री स्पीशीज। स्पीड बढ़ाते, क्वेश्चन नंबर 15 पे आ गए हम। चलिए मेरे बच्चे आगे बढ़े, टेक्टोनिक प्लेट्स, टेक्टोनिक नॉर्थ इंडिया में तो बहुत है, नेपाल वाले एरिया में बहुत है, व्हाट इज टेक्टोनिक? आई नो अलीशा, सिंथिया, ऋतिक, सॉल्यूशन आ गया था ना, बड़े शैतान बच्चे, नमीरा, कल्पना, दसमाना, लक्ष्मी, आनंद, चलो नए बच्चे दिखने चाहिए मुझे लीडर बोर्ड पे, लक्ष्मी आवड़ो सी ऑन द लीडर बोर्ड, सिंथिया, नेहा मेहरा, शिवा लक्ष्मी, सुप्रवत साहू, आइए लीडर बोर्ड पे, चलिए कम ऑन। अर्थ क्रस्ट, टेक्टोनिक प्लेट जब एक दूसरे के ऊपर आती है और एक दूसरे के ऊपर ठीक से नहीं बैठती, दैट इज वॉट कॉजेज, वॉट इट कॉजेज, वेरी वेरी सिंपल, इट कॉजेज अर्थक्वेक, राइट। गिरीश गोस्वामी, इफ द बंगाल टाइगर बिकम्स एक्सटिंक्ट, हाइनास एंड वुल्फ्स विल बिकम स्केयर्स, होना चाहिए वो कम, स्केयर्स, the wild area will be safe for man and domestic animals, aram se ghumenge, its gene pool will be lost forever, very nice question, population of beautiful animals like deers will be stabilized honge ki explode honge, chalo, and guys make sure each one of you is answering, menti ka code aapko pata hona chahiye, 11 73 89 1, chaliye 11 73 89 1, वेल डन। इट्स अगर वो एक्सटिंक्ट होगा जीन पूल लॉस्ट हो जाएगा, सेफ फॉरेस्ट बना के क्या करेंगे, जीन पूल विल बिकम लॉस्ट, सो द रॉयल बंगाल टाइगर, इफ द बंगाल टाइगर बिकम्स एक्सटिंक्ट, जीन पूल विल बी लॉस्ट फॉरएवर, देयर आर वेरियस मेथड्स फॉर कंजर्वेशन ऑफ बायोडायवर्सिटी लाइक फॉर्मेशन ऑफ बोटानिकल गार्डन, जूलॉजिकल पार्क, स्पर्म बैंक, जीन बैंक एक्सेट्रा, वेल डन। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, क्वेश्चन नंबर 17,
Which of the following is considered a hotspot of biodiversity in India? बायोडाइवर्सिटी है, वही जो क्वेश्चन अभी किया था, फ्लिप क्वेश्चन आ गया, एक ऑप्शन आ गया. वेस्टर्न घाट्स, ईस्टर्न हिमालय, अरावली हिल, कौन सा एरिया, गुड़गांव के बाहर वाला जो एरिया है ना, हिली एरियाज, दैट्स कॉल्ड द अरावली हिल्स. हरियाणा में नहीं, कोई हॉटस्पॉट नहीं है, ईस्टर्न घाट्स नहीं है, वेस्टर्न घाट्स, ईस्टर्न घाट्स ओडिशा वाला है, नॉट इंडो कैनेटिक प्लेन में सिर्फ डॉल्फिन पाई जाती है, विच इज एंडमिक, राइट. दो से चार क्वेश्चन में भी स्टक नहीं होना बेटा, एवरी डे वी आर इंप्रूविंग, वी आर हसलिंग, वी आर मूविंग टुवर्ड्स अ एम, राइट. So hotspots are those areas which were rich in biodiversity but now under threat due to direct or indirect interference of human beings. Western Ghats and Eastern Himalayas, right? Western Ghats, Eastern Himalayas. चलिए, Jassi is back again. Jasmeet Singh Sethi, first year MBBS student. Wow, Jassi. आप आते हो ना तो feel आ जाती है class में because it looks like oh my god great yeah. अगले साल ये सारे बच्चे भी आपकी तरह लिखकर आएंगे, फर्स्ट ईयर एमबीबीएस, सेकंड ईयर एमबीबीएस, अमेजिंग गाइस, द लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व इन इंडिया. अच्छा, कितने बच्चे जस्सी के साथ मिलना चाहते हैं, जस्सी से बात करना चाहते हैं, शुड वी कॉल जस्सी दिस संडे, लिख दीजिए ऑन द कॉमेंट सेक्शन. लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व ऑफ इंडिया नागर होल, वाल्मीकि, नागार्जुना सागर और पेरियार. ऑन द कॉमेंट सेक्शन अगर आप कहोगे येस आई एम गोइंग टू कॉल जस्सी टुडे. Nagarjuna Sagar Sri Sailam, right? Is the yes? Do you want to meet Jassi? You write it down in the main comment section. You want to talk to him. You want to ask him what it takes to become a topper. Yes, yes. Mamta, we are waiting for you to come on the leaderboard. Chaliye, next question on your screens, please. I will let you know, Shashwato. So, the tiger reserve is the largest tiger reserve in India and the only tiger reserve in Andhra Pradesh, Nagarjuna Sagar. Right? Agla sawal. Question number 19th. Thodi si speed badhaiye. Mark your attendance. Thanks, Dr. Strange. Okay, Samina. Western Ghats have a greater number of amphibian species than the Eastern Ghats. Kitni baari question mein aapko karaungi. मुझे जीरो रॉन्ग चाहिए. व्हाट काइंड ऑफ डाइवर्सिटी डज इट रिप्रेजेंट? चलो, what kind of species? Such high number of species. Yes, thanks, Maumita. Let's see who are the new people on the leaderboard, guys. Species diversity is a variety in the number and richness of species. Western Ghats has endemic populations, and number of species in Western Ghats is much more. Western Ghats have greater amphibian species diversity as compared to Eastern Ghats. The number of the species per unit area is called species richness. स्पीड बढ़ाइए. और बेटा कितने बच्चों की स्पीड कम है, आप कल से रोज एमसीक्यू, आप रोज एमसीक्यू सॉल्व करो, आपकी स्पीड बढ़ेगी. आप ओएमआर शीट लेके बैठो मेरे साथ. एंड बेटा कितना भी एक्स्ट्रा पढ़ लो, आपका पेपर एनसीईआरटी से आना है. एनसीईआरटी के हम एक लास्ट लैप लगाते हैं फरवरी 20 तक, लास्ट लैप. कितने बच्चे रेडी हैं? पूरे एनसीईआरटी को मार्क कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में. मार्क नहीं करेंगे, क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में मार्क करेंगे. डन, पूरी एनसीईआरटी को हम मार्क कर लेंगे क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में. डन, ठीक है ना, पूरी की पूरी, पूरा लाल. और ये बोर्ड एग्जाम के लिए भी बहुत हेल्पफुल होगा, नीट एग्जाम के लिए भी बहुत हेल्पफुल होगा. आप एक डिफरेंट कलर का पेन लाइए जिससे आपने अभी तक एनसीईआरटी को मार्क नहीं किया. पूरी एनसीईआरटी को क्वेश्चन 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 लाइन को क्वेश्चन बना देते हैं. डन, ठीक है. इस साल रैंक लानी है ना यार, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है.
प्योर एनसीआरटी का डायग्राम। इस साल रैंक लानी है ना, तो ये तो करना ही पड़ेगा यार, रैंक लानी है तो। Yes, A fungus, B angiosperms. Good, very good. जतिन, और सारे मेरे ड्रीमर्स के लिए तो बहुत जरूरी है. ड्रीमर्स तो मतलब नेक्स्ट लेवल अमेजिंग सेशन होने वाले. There are 72,000 species of fungus and 270,000 species of higher plants B in the world. Lovely. चलो 21. ये जल्दी टाइम निकल गया. We've already spent 15 minutes doing these questions. Frugivorous birds and mammals in the tropical forest of different continents, the slopes is found to be. Yes? Chaliye, speed badhaiye. Dash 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 dash. WWF sites, IBWL, what is it? And guys, have you all become a part of We Biotonic? Promise kijiye, yes ma'am. We have all become a part of We Biotonic. Yes, subscribe kar liye guys. Aapke gharon mein jitne phone hai, make sure that each one of you subscribes ya. Each one of you becomes a part of We Biotonic. अपने सारे घरों के फोन से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कहीं भी नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए. कोई भी बैठा आपको सारे दिन याद दिलाते रहे, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो. IUCN Red Data List. IUCN is International Union of Conservation of Nature and Natural Resources. इसका फुल फॉर्म याद कर लो, आ सकता है एग्जाम में, which is now called World Conservation Union, WCU. ये क्वेश्चन भी आ सकता है, इसको आजकल नया क्या कहते हैं. It has its headquarters at Morges, Switzerland. It maintains a red data book or red list, which is catalog of taxa facing risk of extinction. 23rd. बिल्कुल, अब तो एग्जामिनर के दिमाग में घुस के क्वेश्चंस बनाएंगे, एनसीईआरटी से क्वेश्चंस बनाएंगे. आप और मैं मिलकर एग्जामिनर के दिमाग में घुस के क्वेश्चन बनाएंगे, ड्रिल करेंगे, ड्रिल इनटू द माइंड ऑफ द एग्जामिनर. वाओ, मजा आने वाला है. Lovely. Natural extinction तो एक process है बेटा, over a period of time होता है, right? Natural और background extinction is a slow process of replacement of existing species. आपको पता है, जब evolution होता है, from pioneer species they become the last level of species, right? So pioneer से start होता है and they come right at the apex. और उसके बाद the new species have to take origin. With the better adapted species due to alternate evolution, आपको पता है, over a period of time, variations होती हैं sexual reproduction में. And these variations, when they accumulate over a period of time, they are going to form a new species. So, a small population due to inbreeding depression, अगर उसके अंदर reduced genetic variability हो जाए, unfavorable conditions बाहर हो जाए, तो जैसे dinosaurs extinct हुए थे because of meteorite attack, presumed to be so, right? Bharat, wish you a very happy birthday, beta. Introduction of alien species, Parthenium weed, ek alien species thi. Right? Nile River mein alien species hai. So, kya hota hai alien species? Indigenous, jo local species hai, wo kyun extinct ho jati hai? Icornia ki wajah se kya hoga?
very nice. Absence of their natural predators. अरे वो टॉप स्पीशीज चली जाएगी, उसको कोई खाने वाला नहीं है. देर इज नो बडी हु ईट्स पार्थेनियम वीट, इट इज हाइपर एलर्जिक. देर इज नो बडी हु कैन स्लो डाउन द डेवलपमेंट ऑफ आईकॉर्निया, इट्स हाइपर ग्रोथ. सी इन कॉम्पिटिशन नहीं है उसको, कोई उसका प्रीडेटर नहीं है, वो बाहर से आई है, वो इस फूड चेन का हिस्सा नहीं है. देर इज नो बडी हुज अ प्रीडेटर फॉर दैट पर्टिकुलर स्पीशीज. डिड यू गेट द पॉइंट? ये स्पीशीज फ्लरिश करती है. Right? Chaliye. That brings us to the last question and to the leaderboard for today. You have to think beyond. Ye questions aapko force karenge sochne ke liye. Biosphere reserves differ from national parks and wildlife sanctuaries because in the former, what's going to happen? Chaliye. People are integral part of the system. यार यही question तो शुरू में भी पूछा था. They are very large geographical areas. People have to become a part of the system. Very very large geographical areas. Wow, जन्मे मेघा युविका भाविनी साहिल आदित्य चित्रा सेजल. My mascot, I love you too. मुस्कान मुस्ताक अंजलि एंड ड्रैगनाइट. यार देसाई और जन्मे ने तो ना अपनी पूरी सोसाइटी को टी शर्ट लेके बांट दिए. 5 बार लीडर बोर्ड टॉप कर चुके हैं. Yes, yes, Divar Nivita. Well done, guys. So, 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 so proud of you. Super amazing. Before I go, let me tell you Shamka's schedule. So, what are we doing in the evening, guys? We are meeting in the evening sharp at 5 p.m. to do dark reaction. Yes or no? What are we doing? We are meeting at 5 p.m. Where is the leaderboard? Right here. So, we are meeting in the evening at 5 p.m. to do dark reaction and AIIMS ka paper discuss hoga at 9 p.m. So dark reaction हमने कल कर लिया था C4 pathway, right? And AIIMS का paper discuss करने मिलने वाले हैं. And don't you forget the code. अगर आपको ये crash course लेना है जिसमें 340 hours की पढ़ाई की जाएगी, तो आपको एक code याद रखना है जिसका नाम है VDNEET21. Description box में link मिल जाएगा. But don't miss the evening class, which is at 5 o'clock for C4 pathway and AIIMS के previous year questions. Bye guys, bye. दिबांजन वो मे बी 10th में बहुत बच्चे होते हैं इसलिए आपका नाम नहीं है, फिर वो नंबर के हिसाब से सेपरेट करते हैं. मे बी टुमारो यू विल बी देयर ऑन द लीडरबोर्ड. बाय गाइस, डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. बाय.